नहीं खाया बहुत टेस्टी टेस्टी सा वाला होता है बैठ के मजा क्या पेपर है कि पहले भी 15 अच्छा तो अच्छा लगता है ये अपन लेने आ जाए ये बच्चा दिल से बैठे बैठे क्या करे करना है कुछ का शुरू करो अंतराक्षी लेके प्रभु का नाम मसरा मसगाओ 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 ताड़ो मेरी माँ मम्मा अगर तुझे मेरी देखिए आज का स्टेशन ये रुकेगी अंकल बहुत लोग दौड़ रहे हैं कोई कोई इसमें बैठने के लिए दौड़ रहा है कोई कोई इसमें बैठने के लिए दौड़ रहा है और हम लोग उतरने के लिए ठंडा लग रहा है इतना एसी चला बोलो कि अच्छा हुआ एक नंबर पे गाड़ी आ गई नहीं तो लोग अच्छा हुआ एक नंबर पे गाड़ी आ गई गाइस नहीं तो हम लोग को परेशानी हो जाती फिर लेकिन हम लोग को ट्रेन में बहुत ये ट्रेन का सफर बहुत अच्छा था हम लोग का तो गाइस मैं ट्रेन में गाड़ी थी नानी का मुझे ये मेरी दादी भी थी ये भी नानी का दादी थी और ये मैं ब्लॉग भी देखती हूँ इनको बहुत पसंद आता है ये भी मेरी सब्सक्राइबर है मैंने बनाई जा रही हूँ ये भी बनाई जा रही है हम और ये अलग अलग दिखाई जाएंगे पानी है